हेलो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना। अरे डॉक्टर साहब, ये क्या कर रहे हैं आप? अरे सर, जिस जगह पे ऑपरेशन करना होता है उस जगह पे अच्छा से साफ सुथरा करके ऑपरेशन करना चाहिए। बात तो सही है, लेकिन इसका ऑपरेशन सिर का नहीं बवासीर का है। इसका मतलब हमको इसके पिछवाड़ा साफ करना होगा। एकदम करना पड़ेगा। भाग साला, हम डॉक्टर नहीं करेंगे। हम चले घर। डॉक्टर साहब, मेरा बवासीर। देखो बाबू, तेरा बवासीर गलत जगह पे हो गया है, सिर में होना चाहिए।